तो गाइस यार मेरे पास पड़ा था एक ब्लूटूथ स्पीकर, तो मैंने सोचा यार कितने दिन से पड़ा है तो मैं इसको टेस्टिंग कर लेता हूँ। तो मैंने जल्दी जल्दी मैंने फ़ोन लिया और इसको मैंने कनेक्ट कर लिया मेरे एम्पलीफायर से, स्पीकर से। तो ये रही इसकी टेस्टिंग यार, देखो कैसा स्पीकर यार काम तो गाइस यार कैसा लगा स्पीकर कमेंट में बता देना, बाकी यार लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट मिनी ब्लॉग में।